રાજકોટમાં ફરી માનવતાને શરમસાર કરતી ઘટના સામે આવી રાજકોટના કોઠારીયા વિસ્તારમાં ત્રણ વર્ષની બાળકી સાથે દુષ્કર્મની ઘટના સામે આવી આરોપીએ નમકીનની લાલચ આપી બાળકી સાથે આચર્યું દુષ્કર્મ રામચંદ્ર પાસવાન નામના શખ્સે આચર્યું દુષ્કર્મ આરોપી રામચંદ્રનો પરિવાર ઉત્તર પ્રદેશમાં રહે છે

तो बड़ी दीदी को बुलाने ले करके बुला के लेकर आए तो मेरे को बोल रही थी कि पापा मेरा दुख रहा है तेल लगाया है तो मैं समझ नहीं पाया उसके बाद को। तो उसके बाद मैं खाना उसको डांट उठ के खिलाया था उसके बाद जब मैं चला गया था उसके बाद, उसके बाद उस वो गई डेढ़ दो बजे लेटरिंग करने लेटरिंग करके जब उसकी मम्मी जब धोने गई ना तो उसके बाद वो रोने लगी तो दर्द कर रहा था रोने लगी तो उसके बाद उसकी मम्मी बोली कौन किया कौन तरह तेल लगाया तो उसने बताने लगी यही था उसके बाद उसको रूम पर ले गया तो उसको बताया के था और रामचंद्र पासवान था कैटलरी का लारी लगा था तो तो पंद्रह साल से ऊपर का पंद्रह साल से ऊपर से ही रहता है यहाँ पे और गुलाब नगर में रिलैक्स के बाजू में रिलैक्स के बाजू में तो हम चाहते हैं कि फांसी मिलनी चाहिए और तो हमारा पड़ोसी है पड़ोसी में रहता है तो हम अच्छी तरह जानते हैं पर हमारा कोई सगा लगा वाला नहीं है हम उला है उत्तर प्रदेश से वो बंदा जो है वो भी उत्तर प्रदेश का ही रहने वाला है फैमिली घर पे है और वो अकेला रहता है